नमस्कार, मैं डॉक्टर अशोक अयोध्यावासी यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूं। सर्दियों का मौसम है, जिनको श्वास संबंधित कोई दिक्कत है उनकी परेशानी कुछ बढ़ जाती है। तो आज मैं एक अनुभूत नुस्खे को डिस्क्लोज करना चाहता हूं, जिसको मैंने हजारों रोगियों पर आजमाया हुआ है। तो बड़ा साधारण सा नुस्खा है और बहुत ही प्रभावी है। अगर आप में से किसी को श्वास संबंधित कोई दिक्कत है तो इस नुस्खे का प्रयोग बेहिचक कर सकते हैं। इसमें मैंने 3 औषधियों का प्रयोग किया हुआ है। पहली औषधि है आंवला चूर्ण, जो बड़ी आसानी से किसी भी पंसारी के यहाँ मिल जाता है। आंवला के बारे में बहुत कुछ बताने की आवश्यकता नहीं है, सभी जानते हैं। ये कफ नाशक है। सर्दियों में कफ बढ़ने की वजह से सांस लेने में थोड़ी दिक्कत आती है, तो आंवला चूर्ण ले लें। दूसरी औषधि है मुलेठी, जिसको ज्येष्ठी मध भी बोलते हैं, और सदियों से खांसी या श्वास के लिए ज्येष्ठी मध का प्रयोग करते आए हैं। ये भी सभी पंसारी के यहाँ यानी जड़ी बूटी बेचने वालों के यहाँ आसानी से मिल जाती है। और तीसरी औषधि मैंने इसमें प्रयोग किया है हल्दी। हल्दी हमारे किचन का एक अभिन्न हिस्सा है। दाल या सब्जी बिना हल्दी नहीं बनती। तो हल्दी के बारे में भी मुझे बहुत कुछ नहीं बताना है। ये भी कफ को निकालती है, और श्वास संबंधी दिक्कतें अगर हो रही हैं, इसका मतलब है कि कफ बढ़ा हुआ है, श्वास लेने में दिक्कत हो रही है। तो इन तीनों औषधियों का मिक्सर बना लें, यानी समान मात्रा में लेकर के आपस में मिक्स कर लें, और सुबह शाम आधा आधा चम्मच शहद के साथ में मिला करके सेवन करें, यानी खाएं। इससे श्वास संबंधी दिक्कत दूर होगी। खांसी अगर है तो खांसी में भी ये लाभदायक है। गला बैठा हुआ है, गले में खिचखिच है, उसके लिए भी बहुत अच्छा काम करती है। तो ये तीनों औषधियाँ आंवला, मुलेठी और हल्दी, ये तीनों चीज़ें मिला करके आधा आधा चम्मच की मात्रा में शहद के साथ में मिला करके सेवन करें। आपको निश्चित रूप से लाभ मिलेगा, और आपको लाभ मिले तो आप दूसरों को भी बताएं। एक निवेदन करूंगा कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें, जिससे कि मेरे वीडियोज आपके पास तुरंत पहुंचते रहें। आशा है इस वीडियो से आप लाभ लेंगे। जय आयुर्वेद, जय धर्म।